ये वाला रास्ता प्लीज दिखाओ, प्लीज अनुज आप ये वाला रास्ता शो करो। दिस इज सेम एज पांडुखोली दोनागिरी दोरहाट में है, बहुत फेमस है। कहा जाता है कि वहाँ पांडव रहते थे। सो मैं गई थी, बहुत बुरी हालत में घूमी, वहाँ पे काफी बहुत ज़्यादा है। तो अभी सेम मुझे वही याद आ गया है। तो आप ये रास्ता दिखाओ प्लीज, ये कितना अच्छा लग रहा है, कितना सुंदर लग रहा है। और यहाँ से एक तो नदी जा रही है, उस नदी से जो आवाज आ रही है ना, इवन हम कल भी जहाँ रुके थे वहाँ पे भी बहुत। हाँ, सो हम अभी कर रहे हैं ट्रैकिंग टू रीच वाटरफॉल। लेट्स सी कैसा होता है। चलो सी, अभी हम यहाँ पर आ गए हैं। यहाँ पे बहुत सारा नदी है। इसका नाम ही भालूगढ़ है, भालूगढ़। हाँ, एक ब्राउन जैकेट में। जगह पे सिटिंग अरेंजमेंट बहुत अच्छा किया है। तो देखो वहाँ पर घूमने के बाद भालूगढ़